हो रहा है सुबह 8 बजे से शाम को 8 बजे तक। मेरी आप लोगों से सबसे विनती है, मेरे लिए नहीं, अपने बच्चों की खातिर, अपने परिवार की खातिर, हम सब लोगों, दिल्ली की खातिर, अपने दिल्ली परिवार की खातिर, अपने दिल्ली के 2 करोड़ लोगों की खातिर, आइए इसको पालन करें, अच्छे से पालन करें, सुबह 8 बजे से शाम को 8 बजे तक। तो आप, अगर आपके पास ऑड नंबर की गाड़ी है तो वो ऑड तारीख को चलेगी, इवन नंबर की गाड़ी है इवन तारीख को चलेगी। दूसरे दिन आप क्या करेंगे, दूसरे दिन अपने दोस्त के साथ जाइएगा। मैं भी फॉलो करूँगा, मैं भी ऑड इवन फॉलो करूँगा, मेरे ऊपर भी लागू होगा, मेरे मंत्रियों पे भी लागू होगा और मेरे अफसरों पे भी लागू होगा। कल से मैं भी अपने किसी एक मंत्री के साथ सुबह गाड़ी शेयर करके जाया करूँगा। आप भी फॉलो कीजिए, अपने किसी दोस्त के साथ आप टाई अप कर लीजिए, उसके साथ रोज़ जाना। और दूसरा, ये मैं स्कूल के बच्चों के ज़रिए मास्क्स भिजवा रहा हूँ आपको। जिस दिन ज़रूरत पड़े, आपको लगे सांस लेने में दिक्कत हो रही है, उन मास्क्स का इस्तेमाल कर लेना। इतना ज़्यादा धुआं है, इतना ज़्यादा पोल्यूशन है। मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि आपकी सेहत अच्छी रहे, आपके परिवार की सेहत अच्छी रहे। आप सब लोगों की मुझे बहुत ज़्यादा चिंता है, अपने दिल्ली परिवार के, दिल्ली के 2 करोड़ लोगों की मुझे बहुत ज़्यादा चिंता है। आइए, मुझे लगता है कुछ दिन की बात है, हम सब लोग मिलके इसका सामना करें।